वेलकम बैक गाइस। सो कैसे हो आप लोग। सो गाइस आज की इस वीडियो में यार मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ Zebronics ZEB-CLASH जो आता है यार 3600 DPI के साथ। सो गाइस इसमें हम हर एक तरह के परफॉर्मेंस टेस्ट करने वाले हैं इंक्लूडिंग द गेमिंग टेस्ट ऑल्सो। एंड गाइस लास्ट में आपको प्रोज और कॉन्स बताऊंगा, सो वीडियो में बने रहना। एंड गाइस अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस करते हैं क्विक अनबॉक्सिंग। सो गाइस सुंदरी के हाव भाव जानने से पहले यार उनकी सुंदरता जानना जरूरी है। तो जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर एक आपको पूरी की पूरी काली पोत में ये माउस देखने को मिलती है, जिसमें यार आपको अच्छी खासी RGB फिनिशिंग भी देखने को मिलती है। एंड गाइस अगर मैं बात करूँ उसके हाथ पैर की तो इसमें यार आपको 1.4 मीटर्स का अच्छी खासी लंबी लेंथ वाली वायर मिलती है। एंड गाइस इसमें USB टाइप A भी देखने को मिलता है। सो गाइस आराम से आप इसको टानो, खींचो, मारो, पटको, कोई स्ट्रेंथ भी मिल जाता है। सो गाइस यहाँ पर अगर मैं बात करूँ इसमें आपको पूरी की पूरी रबड़ी फिनिश देखने को मिलती है, जिससे यार आपको अच्छी खासी ग्रिपिंग भी देखने को मिल जाती है। एंड गाइस यू कैन ऑल्सो प्ले फॉर लॉन्ग और आपको कहीं से भी दिक्कत नहीं आने वाली है। सो गाइस लेट्स टॉक अबाउट द फंक्शन। तो जैसा कि आप देख सकते हो यार इस माउस में इन टोटल 6 बटन्स दिए गए। एंड गाइस अगर मैं बताना चाहूँ तो इसमें आपको जो है वो साइड में लेफ्ट साइड में आपको एक फॉरवर्ड एक बैकवर्ड का बटन देखने को मिलता है। अब भाई इसका मतलब ये नहीं कि आप गेम में जो है वो फॉरवर्ड इसको दबाने से आपको फॉरवर्ड या बैकवर्ड जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। एंड इसमें आपको यार राइट और लेफ्ट क्लिक देखने को मिलता है। एक यार DPI बटन है जो कि यार 3600 DPI तक सपोर्ट कर जाती है। एंड एक व्हील बटन भी देखने को मिलता है। Enemy wrong buddy out. Go get him. Enemy spotted C. Woo! Reloading. Enemy spike carriers down. Spike down A. Reloading. Satchel up. Last player standing. गाइस कैसे लगे परफॉर्मेंस यार। तो ये था मेरा 3600 DPI की टेस्ट एंड 800 DPI जैसा कि मैंने आपको बताया। सो गाइस ओवरऑल गेमिंग परफॉर्मेंस है बहुत फाड़ू दे रहे हैं एंड यू कैन ऑफ कोर्स गो फॉर इट। सो गाइस अभी तक मैंने जितनी भी चीज़ें डिस्कस करी हैं इंक्लूडिंग द RGB लाइट या तो फिर वायर की स्ट्रेंथ, ड्यूरेबिलिटी एटसेट्रा, सभी कुछ यहाँ पर यार आपको जो है प्रोज में काउंट हो जाते हैं। सो गाइस अभी मैं बात करने वाला हूँ कुछ कॉन्स की, तो प्लीज़ थोड़ा ध्यान से सुनना। सो गाइस इसमें जो सबसे बड़ा कॉन मेरे को देखने को लगा यार ये कि इसमें जो RGB लाइटनिंग है यार उतनी ज़्यादा परफेक्ट नहीं लग रही है। मतलब यार इसमें ज़्यादा ग्लो नहीं कर रही है जितना कि यार फ्लिपकार्ट वाले में कर रही थी, उतना ज़्यादा ये ग्लो नहीं करती है। सो गाइज यहाँ पर आपको लो इंटेंसिटी के साथ काम चलाना पड़ेगा। एंड गाइज टॉकिंग अबाउट द सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन, तो यार मैं बताना चाहता हूँ कि इसमें जो ब्लैक कलर है वो धीरे धीरे बाहर आ रहा है। पता नहीं यार बट ये मेरी इंडेक्स और मिडिल फिंगर के पास धीरे धीरे ये व्हाइट होता चला जा रहा है, जबकि मैंने इसे सिर्फ एक ही दिन यूज किया है। तो गाइज ये कुछ अच्छा मार्क नहीं है, बिकॉज यार अगर बीच में पूरा व्हाइट हो जाए और यार साइड में ब्लैक हो तो यार परफेक्ट अच्छा नहीं लगता है माउस। तो यहाँ पर थोड़ी सी डिजाइनिंग में ध्यान नहीं दी गई है, जिसकी वजह से यहाँ पर आपके फिंगरप्रिंट मार्किंग भी छूट रहे हैं एंड यहाँ पर थोड़ी सी ध्यान दी जा सकती थी। तो गाइज बाकी सब यार बिल्कुल सही है। अगर आप लोगों को इससे मतलब नहीं है तो भाई आप लोगों के लिए परफेक्ट माउस होने वाला है। सो गाइस आज के लिए बस इतना ही, मिलता है अगले वीडियो में, तब तक हैव अ गुड डे।